गाइस आज कुछ बोलने का मन नहीं है, बस यही कहूँगा कि सब खत्म हो गया यार। आज पापा ने खुद ही बोल दिया कि नहीं है तेरे बस का यूट्यूब, छोड़ दे, अब तू कुछ ही नहीं रखा इसमें। यार कैसे उन्हें बताऊँ कि सब कुछ मेरा यूट्यूब ही तो है, लेकिन क्या बोलूँ। बस गाइस यही बोलूँगा कि अपने पास ये लास्ट मौका है। अगर आपको मुझे प्यार सपोर्ट दिखाना है तो इसी वीडियो पे दिखाना होगा, जिससे मैं अपने पापा को दिखा सकूं और बता सकूं कि मैं कुछ कर सकता हूं यूट्यूब पे। नहीं तो सब खत्म।